السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دونوں انگلیوں کو ملا کر ارشاد فرمایا تھا میں اوپر ہوں اور نیچے آپ نے اپنی دونوں انگلیوں کو ایسے ملا کر ارشاد فرمایا تھا کہ میرے بعد قیامت ایسے آنے والی ہے میرے بعد قیامت ایسے آئے گی جیسے یہ دونوں انگلیاں ملی ہوئی ہیں اسی طریقے سے ایک موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سورج ڈوب رہا تھا جیسے مغرب کا وقت ہوتا ہے چار پانچ منٹ باقی ہوتے ہیں تو اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کی زندگی اتنی باقی ہے جتنا سورج ڈوبنے میں وقت باقی ہے یعنی کہ جیسے صبح سے لے کے شام تک کا جو وقت ہوتا ہے یوں سمجھ لیجئے کہ دنیا اتنا وقت گزار چکی ہے اور جیسے پانچ سات منٹ یا کچھ لمحے باقی ہیں اسی طریقے سے اب اس کے آخرت کے معاملات باقی ہیں مجھ سے بہت سارے ساتھیوں نے خاص طور سے نوجوانوں نے یہ کہا تھا کہ بھائی وہ آخرت کی کچھ نشانیوں پر بات ہو آخرت کی نشانیاں کیا ہیں کیونکہ اس تعلق سے بہت ساری سچی اور جھوٹی باتیں ہمارے نوجوانوں میں چلی گئی ہیں اب سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ ان میں سے کون سی باتیں سچی ہیں اور کون سی جھوٹی ہیں خاص طور سے میڈیا کے اوپر آخرت کی نشانیوں کے بارے میں بہت ساری باتیں میسیجز کی شکل میں ویڈیو کی شکل میں لوگوں میں بہت زیادہ چلتی ہیں تو اس صورت کے اندر آخرت کی نشانیاں کیا کیا ہیں اس پر تھوڑی سی بات ہونی چاہیے تو میں انشاءاللہ اس پر بات کروں گا اور یہ مضمون بہت بڑا اور پھیلا ہوا مضمون ہے وقت ہمارے پاس کم ہوتا ہے لیکن میں کوشش یہ کروں گا کہ اس پھیلی ہوئی بات کو کم سے کم وقت کے اندر سمیٹ کر مکمل کروں اور اگر آج اس کو مکمل نہیں کر سکا تو انشاءاللہ پھر اگلے جمعے کے اندر اس کو دوبارہ جاری کریں گے اللہ پاک مجھ کو صحیح بات کہنے کی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے دیکھیے قیامت کی ویسے تو بہت ساری چھوٹی بڑی نشانی ہیں اور اگر آپ لوگ علماء کی باتوں کو سنتے ہوں یا آپ میں سے اگر کسی کو کچھ کتابیں پڑھنے کا شوق ہو آپ نے کتابوں کا مطالعہ کیا ہو یا علماء کی باتوں کو سنا ہو تو آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ قیامت کی بہت سی نشانیاں پوری ہو چکی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی تھی اب وہ چھوٹی بڑی نشانیاں کیا ہیں کیسی ہیں میں اس کی وضاحت میں نہیں جاؤں گا چند ایک نشانیاں ہیں جن کا میں ذکر کر دیتا ہوں مثال کے طور پر دین پر عمل نہیں ہو رہا علماء کا عدم احترام بھی نہیں ہو رہا ہے ماں باپ کی بھی نافرمانی کی جا رہی ہے تو یہ وہ ساری نشانیاں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی کہ یہ ہوگا اور یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں نہیں ہو رہی اور ایک نشانی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی کہ جو لوگ بکریاں چراتے ہیں وہ اونچی اونچی عمارتیں بنائیں گے اور یہ پیشن گوئی عرب کے بارے میں تھی کہ یہ لوگ بکریاں چراتے تھے اور ان کے جسم پر کپڑے بھی نہیں ہوتے تھے پورے سے لیکن جب 1836 کے اندر وہاں پر تیل نکلا ہے تو عربوں کے حالات بدل گئے دنیاوی اعتبار سے اور آج دنیا کے اندر بڑی بڑی عمارتیں عرب بنا رہے ہیں بلکہ دنیا کی جو سب سے بڑی عمارت ہے وہ کس کے پاس ہے وہ بھی عرب کے پاس ہے کہ آسمانوں سے باتیں کرتی ہوئی عمارتیں ان لوگوں نے بنا لی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو پیشن گوئی تھی یہ سچ ثابت ہو گئی ایک بہت بڑی علامت جو قیامت کے قریب کی بتائی جاتی ہے وہ یہ بتائی جاتی ہے کہ برائی کو برائی نہیں سمجھا جائے گا گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جائے گا اور یہ ایک بہت بڑی مصیبت ہے جو آج ہمارے معاشرے کے اندر آہستہ آہستہ پھلتی جا رہی ہے گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جا رہا دیکھیے گناہ کرنے والے جو ہوتے ہیں نا وہ دو طرح کے ہوتے ہیں ایک گناہ گار تو وہ ہے جو گناہ کو گناہ سمجھ کے کر رہا ہے اس کو بہرحال کبھی نہ کبھی توبہ کی توفیق ہو جائے گی
क्योंकि इसको एहसास है कि जो मैं कर रहा हूँ वो गलत कर रहा हूँ। हालांकि ये भी कोई छोटी बात नहीं है, गुनाह करना बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ी बात है कि गुनाह कर रहा है आदमी, ये भी कोई छोटा अमल नहीं है। लेकिन कम से कम इसको गुनाह करते वक्त इस बात का एहसास है कि जो मैं कर रहा हूँ ये अल्लाह ताला की नाफरमानी। और एक दूसरा गुनाहगार वो होता है जो गुनाह तो करता है लेकिन उसको एहसास तक नहीं कि मैं गुनाह कर रहा हूँ। आपको बहुत सारे मार्केट में, संगम विहार की मार्केट में ऐसे लोग मिल जाएंगे, मार्केट में बैठे हुए मुसलमान हैं, लेकिन जब आप उनकी बातें सुनोगे तो आपको लगेगा शायद ये मुसलमान भी नहीं है, ऐसी बातें करते हैं। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। पुराने दौर में तो हमने इस तरीके की बातें कभी सुनी भी नहीं थी। मुझे याद है वाले साहब बताते कि उनको दादा वगैरह जो है उनके आबा अजदाद नसीहत करते थे कि मोहल्ले के अंदर अगर कोई शख्स कोई काम ऐसा करता है, यानी कि वो किसी बैंक के अंदर जॉब करता है, तो घर वाले कह दिया करते थे बच्चों से, इनके बच्चों के साथ मत खेलना, इनके घर के अंदर आने वाली जो आमदनी है वो हराम की है, ये अगर चीज़ खाएं तो इनकी चीज़ मत खाना। लोगों को इस बात की भी फिक्र होती थी कि आठ आने की टॉफी तक हमारे बच्चों के हलक के नीचे इनके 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 बच्चों के साथ दोस्ती करने की वजह से नीचे ना उतर जाए। बाकायदा अगर अपने मोहल्ले के बच्चों को देख लिया जाता था, अपने घर के बच्चों को देख लिया जाता था कि वो पड़ोसी के उस बच्चे के साथ खेल रहे हैं कि जिसकी आमदनी ठीक नहीं है, तो वाले साहब बताते कि ठीक ठीक गोशमाली होती थी फिर हमारी, अच्छी तरीके से पढ़ाई लगा। आज तो इन बातों की कोई परवाह ही नहीं, इन बातों का कोई एहसास ही नहीं, ना अपने बच्चों को इन बातों की कोई नसीहत है, ना अपनी खुद की ज़िंदगी में इन बातों पर अमल। किसकी कमाई आमदनी हलाल है हराम है देखा ही नहीं जाता, बस सिर्फ ये देखा जाता है कि किसकी आमदनी बहुत बढ़िया है। जिसकी आमदनी बहुत बढ़िया है वो बड़े आदमी है, उनकी बड़ी इज्जत है, उनका बड़ा मकाम है, उनका बड़ा अदब एहतराम है। तो आज ये मामला हमारे साथ हो गया कि बुराई को बुराई नहीं समझा जाता। जैसे कि मैंने बताया, आज के दौर में अगर आप में से कोई शरीफ आदमी, अगर आपकी बेटी हो और उसके लिए रिश्ता आए, तो आप जाहिर सी बात है आप भी पूछते ही हैं कि लड़का क्या करता है, लड़के का काम कारोबार क्या है। आज भी अगर हमसे ये कह दिया जाए कि भाई लड़का बहुत बड़ा आदमी है, क्या करता है, शराब पीता है, तो कोई भी शरीफ आदमी अपनी बेटी का हाथ शराबी के हाथ में देने को तैयार नहीं होगा। आज भी अगर ये कह दिया जाए कि लड़का क्या करता है, भाई जुआ खेलता है, तो कोई भी शरीफ आदमी अपनी बेटी का हाथ जुआरी के हाथ में देने को तैयार नहीं होगा। लेकिन आज अल्लाह हिफाजत फरमाए अगर ये पूछा जाए कि लड़का क्या करता है, और पलट कर ये जवाब दिया जाए कि भाई ये तो बहुत बड़ी बीमा कंपनी के अंदर काम करता है, या ये किसी बैंक के अंदर बहुत बड़े मैनेजर की पोस्ट पर बैठा हुआ है, तो मिठाई के डब्बे खुल जाते हैं कि भाई बहुत बढ़िया, लड़के की तो बड़ी अच्छी आमदनी है। यानी उसकी आमदनी को जो सूद के ऊपर बेस्ड है, इंटरेस्ट बेस्ड है, उसको हराम नहीं समझा जा रहा, उसको गलत नहीं समझा जा रहा, और उसको बहुत अच्छी और ऊँची और इज्जत की चीज़ समझा जा रहा है। और लोग ऐसे घरानों में अपनी बेटियों को देना और ऐसे घरानों को अपना समझाना समझना अब बुरा नहीं समझते, ये मुसलमान सोसाइटी की बात बता रहा हूँ आपको। तो ये क़यामत की निशानी है, यानी कि बुराई को बुराई नहीं समझा जाता। इसके अलावा और दो चार निशानियाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई थी। मस्जिदों में झगड़े होंगे, मस्जिदों के अंदर अखाड़े बना दिए जाएंगे, छोटी छोटी बातों के ऊपर लोग मस्जिदों में झगड़ते हैं। आज ये मामला हमारे सामने कि अल्लाह हिफाजत फरमाए, मेरी बात नहीं है, किताब के अंदर लिखी हुई है बात, कि अगर कोई शख्स इतना ज़्यादा गया गुजरा हो कि बेचारे को अपने खुद के घर के अंदर शनाख्ती कार्ड दिखाने के बाद खाना मिलता हो, वो भी मस्जिद के अंदर आकर के चौधरी बन जाता। और ये किसी एक ख़ास मस्जिद की बात नहीं, तकरीबन मस्जिद के अंदर यही मामला चला। इसके अलावा एक और बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई कि किसी शख्स की इज्जत की जाएगी उसके शर से बचने के लिए। किसी आदमी को इज्जत दी जाएगी, उसका अदब किया जाएगा, उसका एहतराम किया जाएगा, और सिर्फ इसलिए नहीं किया जाएगा कि ये बड़ा है, बल्कि उसकी इज्जत की जाएगी इसलिए कि अगर इसकी इज्जत नहीं करेंगे तो ये हमारे को पलट कर जो है नुकसान पहुँचा देगा। आप अपनी मार्केटें देख लें, आप अपने घराने देख लें, आप अपने पड़ोस देख लें, कितने लोगों की इज्जत, कितने लोगों का अदब एहतराम सिर्फ इसलिए किया जाता है कि अगर इसकी इज्जत नहीं की तो ये पलट कर जो है हमें छठी का दूध याद दिला देगा। सिर्फ इस वजह से लोगों की इज्जत की जाती है, सिर्फ इस वजह से लोगों का अदब एहतराम किया जाता है। ऐसे कितने लोग हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बहुत से लोग ऐसे क़यामत की निशानियों में से एक निशानी अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाई कि क़यामत के दिन, क़यामत से पहले पहले ये भी होगा कि बहुत से लोग सुबह मुसलमान होंगे, ईमान वाले समझे जाएंगे, लेकिन शाम होते होते काफिर हो जाएंगे। एक बंदा होगा सुबह मोमिन होगा और शाम को काफिर हो चुका होगा। अब अगर हमसे पूछा जाए कि भाई फला शख्स कैसा है, हम तो उसको यही कहेंगे कि ईमान वाला है, क्योंकि हम उसको मुसलमान समझते हैं, मुसलमानों के साथ उठता बैठता है। लेकिन उससे ऐसा कोई काम ऐसा हो चुका होगा, या उससे कोई बात ऐसी हो चुकी होगी, उसकी ज़बान से ऐसी कोई बात निकल चुकी होगी, लोग उसको मुसलमान समझ रहे होंगे, हकीकत में वो ईमान से निकल चुका होगा।
काफिर हो चुका हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बहुत से लोग ऐसे होंगे सुबह मोमिन होंगे शाम को काफिर हो जाएंगे, शाम को मोमिन होंगे सुबह काफिर हो जाएंगे। बहुत तेज़ी के साथ लोग अपने ईमानों से निकल जाएंगे, बज़ाहिर देखने में वो मुसलमान नज़र आ रहे होंगे, हकीकत में मुसलमान नहीं होंगे। और ये चीज़ें हमारे मुआशरे के अंदर बहुत साफ और क्लियर होती हुई नज़र आ रही हैं आहिस्ता आहिस्ता। बहुत सी ऐसी चीज़ें कि जिनको उलमा ने फरमाया कि अगर ये काम कर लोगे तो ईमान से निकल जाओगे, और मुसलमान वो काम खुशी से और धड़ल्ले से करते बल्कि उन कामों के ऊपर फख्र महसूस करते। जैसे कि मैंने पिछले जुमे को बताया कि बहुत सारे ऐसे काम हैं जो गैर ईमान वालों के यहाँ बाकायदा रस्मी तौर पर त्यौहार के तौर पर मनाए जाते हैं, और उन चीज़ों से उलमा ने रोका, और बाकायदा फतवों की किताबों के अंदर ये बातें मौजूद हैं कि अगर कोई मुसलमान इन हदूद को क्रॉस कर लेगा और इन कामों के अंदर मुलव्वस हो जाएगा तो उसके ईमान के जाने का ख़तरा है। लेकिन बजाय इसके कि इन चीज़ों को करने के बाद लोग इन बातों को छुपाते, ये इन पर शर्म महसूस करते, बाकायदा स्टेटस और डीपी लगा लगा करके लोग इस पर फख्र महसूस करते, कोई इनको कहने सुनने वाला नहीं, कोई इनको इन बातों पर गैरत दिलाने वाला नहीं, और उनको मुसलमान समझा जाता है। ये हमारे मुआशरे की तलख हकीकत है या नहीं? इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और चीज़ इरशाद फरमाई, मुनाफिकत बहुत ज़्यादा फैल जाएगी, मुनाफिकत आम हो जाएगी। बंदा आपसे मिलेगा अच्छा बनकर, लेकिन हकीकत में आपके लिए उसके दिल में बुग्ज़ होगा, हसद और कीना होगा। आप इसकी मिसाल ऐसे समझ लें, अगर आपके पास कोई शख्स आता है और आपसे पूछता है कि भाई मैं फला काम करना चाहता हूँ लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं ये काम कैसे करूँ, मैं आपको अपना बड़ा समझता हूँ, आप मुझे राय दीजिए, मुझे मेरी रहनुमाई कीजिए, मैं ये काम करूँ तो करूँ कैसे, और आपने उसको एक राय दे दी और वो आपकी बात पर एतमाद करके चला गया। थोड़ी देर के बाद किसी और शख्स ने आपसे कहा कि जो आपने राय उसको दी है आप खुद इस बात पर अमल नहीं करते, खुद आपका अमल नहीं है, आप ये जो राय उसको आपने दी है आप ये कभी करते ही नहीं, तो जो आप खुद नहीं करते दूसरे को आपने ये राय दी कैसे? तो पलट कर बंदा जवाब देता है, मैं उसका फ़ायदा क्यों सोचूँ, मैं उसका फ़ायदा क्यों सोचूँ। और इस चीज़ को बड़ा जो है फ़न और महारत और इसको गट समझे जाते हैं कि मुझे धोखा देना आता है, मुझे सामने वाले को बेवकूफ़ बनाना, हालांकि ये कबीरा गुनाह है साहब, कि किसी को आपने धोखा दे दिया, किसी को आपने बेवकूफ़ बना दिया, किसी को आपने झूठ बोल दिया, और इस चीज़ को झूठ धोखा फरेब और दगाबाजी नहीं समझा जाता, आज इसको फ़न समझा जाता है, आज इसको महारत समझा जाता है, और इस पर फख्र महसूस किया जाता है, मुझे तो बड़ी महारत है, मैं तो बड़ा चलाक हूँ, और मैं तो जब मलकुल मौत आएगी तो उसको धोखा देके दिखाना, पता चल जाएगी तुम्हारी सारी चलाकी, फिर एहसास होगा कि कितनी चलाक थे, कितनी हिकड़ी थी और कितने मामला थे। तो ये चीज़ें अल्लाह हिफाजत फरमाए, अल्लाह हिफाजत फरमाए, और मैं फिर से कहता हूँ अल्लाह हिफाजत फरमाए, मुसलमानों के अंदर इन सफ़ों के अंदर बैठ के ये चीज़ें मौजूद हैं। हमारे एक उस्ताद थे बड़े सख्त थे, बहुत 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 ज़्यादा सख्त थे, अल्लाह हिफाजत फरमाए, उनका जुमला बता रहा हूँ मैं, मेरी बात मत समझना, उनका जुमला बता रहा हूँ कि वो कहते थे कि बिला वजह सुरीन कहते हैं कमर को, ये कमर का नीचे वाला हिस्सा होता है इसको सुरीन कहते हैं, कि बिला वजह सुरीन उठा उठा के लोग सजदे कर रहे हैं और मामला से लोग अपने बाज नहीं आ रहे। तो हालांकि ये उस वक्त की बात है, 20-25 साल पुरानी, इतनी ज़्यादा खयानत इतनी नहीं थी जितनी कि आज है, आज तो हालात ऐसे कि अल्लाह हिफाजत फरमाए, अलमार वाला फीस। तो ये चीज़ें देखी जाती हैं कि लोग मस्जिदों में आके रुकू करते हैं, सजदे करते हैं और अपने आप को बड़ा दीनदार समझते हैं, लेकिन हकीकत में देखा जाए तो धोखा, झूठ, फरेब, सूद, गालम गलोच और न जाने क्या क्या कितनी चीज़ें हमारी। आज तो मुसलमान ताजिर से अगर ये कह दिया जाए कि भाई झूठ मत बोला करो और सूद वगैरह पर कारोबार मत किया करो, तो मुसलमान होकर ये जवाब दिए जाते हैं कि भाई सूद के बगैर काम चलता ही नहीं, मौलाना हम क्या करें, सूद के बगैर चलेगा ही नहीं, मामला है ही नहीं हमारे हाथ में, क्यों नहीं है आपके हाथ में? हिंदुस्तान को आज़ाद हुए 75 साल हो चुके हैं मेरे ख्याल से, और करोड़ों की आपकी आबादी है, 20-25 करोड़ की आपकी आबादी है, आप अपना एक निज़ाम ना बना सकें, आपके पास अपना एक इस्लामिक स्कूल भी नहीं है, आपके पास इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर अपना खुद का एक मोतबर चैनल भी नहीं है, आपके पास है क्या? आप अपना निज़ाम बनाने में क्यों फेल हो गए, क्या वजह है इसकी? करोड़ों की आबादी रखने वाला इतना बड़ा तबका, आपकी हैसियत कीड़े मकोड़ों से ज़्यादा की नहीं है, क्यों है ये वजह? आप में से अगर किसी के पास 4 पैसे आ जाए तो बाकी लोगों को सलाम करने का जवाब तक नहीं देता, ये हमारी हालत है, ये हमारी हैसियत है, 4 पैसे कमाने के बाद बंदा सलाम का जवाब देना तो छोड़ो, बात तक कर नहीं करता। तो ज़रा से अगर हालात बदल जाए तो इंसान की हालत भी बदल जाती है, गैर कौमों के अंदर ये चीज़ हमने नहीं देखी आज तक। अर्ज ये कर रहा था कि बहुत सारी बुराइयाँ ऐसी हैं जिनको बुरा नहीं समझा जाता, खराबी को खराबी नहीं समझा जाता, गुनाह को गुनाह नहीं समझा जाता। आज आप यूरोप कंट्रीज़ के अंदर देख लें,
कि उन लोगों ने बाकायदा बुराई को बुराई समझना छोड़ दिया, गलत बात को गलत नहीं कहते वो लोग। आप देखिए कि उनके आप जाकर के यूरोप कंट्री के अंदर आप जाकर के कहें कि सूद मत खाओ ये हराम है, तो वो कहते हैं हराम क्या होता है, उनके लफ्ज़ हराम ही नहीं है, लफ्ज़ हराम की डेफिनेशन ही नहीं है वहाँ पर। बाकायदा उन लोगों के यहाँ हलाल क्या होता है हराम क्या होता है इसकी कोई हैसियत ही नहीं बची आज। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा। और ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता हमारे अंदर भी आ रही हैं, हमारे माशरों के अंदर ये चीज़ें कल्चर के तौर पर आती जा रही हैं। मिसाल के तौर पर आप ये देख लें, हम जिन्स पर हस्ती हुई, यानी मर्द मर्द का मर्द के साथ मुँह काला करना, औरत का औरत के साथ मुँह काला करना, इसको हम जिन्स पर हस्ती कहते हैं ना। लेस्बियन और गे और LGBTQI एक कम्युनिटी है आज, इन लोगों का बाकायदा ये 20-25 साल पहले आप तस्वुर भी नहीं कर सकते थे हिंदुस्तान के अंदर ये चीज़ें हो सकती। पहले तो बाकायदा अमरीका के अंदर इन चीज़ों को बाकायदा कानूनी तहफ़ फराहम किया गया, इस पर कानून बनाए गए, यानी कि गलत को सही कर दिया, सही को गलत कर दिया। ये जो हमजिन्स परस्ती थी ये गुनाह था, बुरा समझा जाता था मुआशरे के अंदर, अब इसको कानूनी तहफ़ दे दिया कि ये सही है और इनको इनके खिलाफ इनकी मुखालिफत करने वाला गलत है। आज अल्लाह हिफाजत फरमाए, हमारे हिंदुस्तान के अंदर भी ये मुसीबत आम हो गई। बहुत ज़्यादा डरने और सोचने की बात है। अल्लाह ताला आपकी नस्लों को महफूज रखे। अगर आप में से कल को किसी को ये पता चले कि आपका बेटा या बेटी इस बीमारी के अंदर मुब्तला है, तो आप उसके खिलाफ कार्रवाई भी नहीं कर सकते, सोच भी नहीं सकते। उल्टा पुलिस आपको आकर के ऐसी वार्निंग देकर के जाएगी, खबरदार बच्चों से दूर रहना। आप आधा लफ्ज़ ज़बान से निकाल नहीं सकते। क्या हैसियत है आपकी हिंदुस्तान के अंदर, क्या तैयारी है आपकी इतने फितनों से लड़ने के लिए, तो क़यामत की निशानियों के मुतालिक में बता रहा हूँ। ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता बहुत ज़्यादा हमारे अंदर आम होती जा रही हैं। और अगर इस पर अभी भी आप लोगों ने नोटिस नहीं लिया, तो यकीन मानिएगा हद से ज़्यादा देर हो जाएगी, और हद से ज़्यादा देर हो चुकी है वैसे, लेकिन फ़िलहाल अभी भी आपकी नस्ल आपके हाथ में, इतना बेकाबू नहीं हुए कि आप अपने बच्चों को उनके पाले होने के बाद से ही, आज भी अल्लाह का फजल है चाहे कितने ही हालात ख़राब क्यों ना हो, लेकिन बाप की नज़रों की तेज़ी से औलाद डरती है। ये चीज़ें आज बहुत ज़्यादा आम हम देखते हैं इन चीज़ों। तो बहरहाल ये चंद एक मैंने निशानियाँ बताई थी क़यामत की, और ये तो वो निशानियाँ हैं कि जिन चीज़ों को हम अपनी आँखों से पूरा होते हुए देख रहे हैं। कुछ चीज़ें हमारे अंदर आ गई, कुछ चीज़ें हमारे अंदर अभी नहीं आई, लेकिन कुछ क़यामत की बड़ी निशानियाँ भी हैं जिनके मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत वजाहत के साथ और खोल खोल करके बयान फरमाया। जैसे इमाम मेहदी का ज़ाहिर होना, दज्जाल का निकलना, ईसा अलैहिस्सलाम का नाजिल होना, और फिर मुसलमानों का एक झंडे के नीचे जमा होना, और फिर दज्जाल से मुकाबला करना, और इस दुनिया से फितनों का ख़त्म हो जाना, और उसके बाद फिर एक चीज़ बनती है, वो है याजूज माजूज का निकलना। तो ये चंद एक निशानियाँ हैं जिसका मैंने आज कोई जिक्र नहीं किया, लेकिन इन निशानियों पर इंशाल्लाह अगले जुमे से बात करूँगा एक एक करके कि क्या निशानियाँ हैं, और ये निशानियाँ किस तरीके से पूरी क़यामत की बड़ी निशानियाँ हैं। जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के क़ुर्ब ऐसा होगा कि खाने काबा को तोड़ दिया जाएगा, बैतुल्ला को ढा दिया जाएगा। अब ये बिल्कुल आखिर की निशानी है। ईसा अलैहिस्सलाम आने के बाद वापस चले जाएंगे, उनका इंतकाल हो जाएगा, उनके इंतकाल के बाद फिर खाने काबा को जो है तोड़ा जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं देख रहा हूँ एक हबशी गुलाम है टेढ़ी पिंडलियों वाला, वो बैतुल्ला को ढा रहा है, एक जमात आएगी खाने काबा को तोड़ने के इरादे से, वो तोड़ देगी। तो मुसलमानों का जो क़िबला होगा जिसकी तरफ रुख करके सारी दुनिया के मुसलमान नमाज़ पढ़ते, इसको ढा दिया जाएगा, तोड़ दिया जाएगा। और जो निशानियाँ हमें मिलती हैं क़यामत की, वो इस तरतीब से मिलती है कि पहले तो इमाम मेहदी ज़ाहिर होंगे। सबसे पहले इमाम मेहदी का ज़ाहिर होना पता चलता है कि इमाम मेहदी का ज़ाहिर होना, वो कैसे पता चलता है, उनकी क्या निशानियाँ हैं, कैसे वो ज़ाहिर होंगे, कैसे उनको पहचाना जाएगा, इसकी वजाहत मैं इंशाल्लाह अगले जुमे में करूँगा। तो सबसे पहले तो तरतीब के अतबार से जो पता चलता है वो इमाम मेहदी का ज़ाहिर होना पता चलता है कि इमाम मेहदी ज़ाहिर होंगे। और दूसरे नंबर पर जो बात पता चलती है वो ये कि फिर दज्जाल निकलेगा, दज्जाल ज़ाहिर हो जाएगा, और दज्जाल के पीछे बहुत सारे लोग, अल्लाह हिफाजत फरमाए, जो पता चलता है किताब के मुताले से वो ये पता चलता है
कि बहुत सारे मुसलमान भी उसके पीछे लग जाएंगे और वो उसके पीछे लगने की वजह से अपने ईमान से भी चले जाएंगे। और फिर दज्जाल से मुकाबला है इमाम मेहदी का। और तीसरे नंबर पर जो चीज़ मिलती है वो ये कि ईसा अलैहिस्सलाम नाज़िल होंगे और ईसा अलैहिस्सलाम हज़रत इमाम मेहदी के पीछे असर की नमाज़ पढ़ेंगे दिमश्क की जामा मस्जिद के अंदर। और असर की नमाज़ पढ़ने के बाद फिर दज्जाल के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई शुरू कर दी जाएगी बाकायदा। फ़िलिस्तीन के अंदर आज भी मकबूज़ा फ़िलिस्तीन जो इज़राइल के नाम से मौजूद है वहाँ पर आज भी इज़राइली छावनी बनी हुई है बाबेलुत के नाम से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले बता दिया था कि ईसा अलैहिस्सलाम बाबेलुत पर दज्जाल को कत्ल करेंगे, ईसा अलैहिस्सलाम के तीर से ये मारा जाएगा। और ये सारी निशानियाँ मैं एक एक करके आपके सामने रखूँगा इंशाअल्लाह। और जब ये ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे, इसको कत्ल करने के बाद दुनिया के अंदर अमन व अमान फैल जाएगा। अच्छा, दज्जाल की भी कुछ निशानियाँ हैं, इसका कद कैसा होगा, चेहरा कैसा होगा, आँख कैसी होगी, बाल कैसे होंगे, चाल कैसी होगी, करेगा क्या, ठहरेगा कितने दिन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एक चीज़ वजाहत के साथ बताई। और इन सारी निशानियों पर मैं इंशाल्लाह बात करूँगा कि दज्जाल का कद, इसके बाल, इसका हुलिया, और इसका नाम दज्जाल नहीं होगा। दरअसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके अंदर की जो बातें और इसके अंदर के जो फितने हैं उन फितरों की वजह से इसको दज्जाल का, इसका नाम दज्जाल नहीं होगा। अब ऐसा कैसे हो सकता है दुनिया के अंदर कोई शख्स दुनिया के सामने आकर कहेगा मैं दज्जाल हूँ? कोई भी नहीं मानेगा। दज्जाल इसका नाम नहीं होगा, इसको सिर्फ इसके होलिये से पहचाना जाए। और यही वजह है कि इसको पहचानने में बहुत सारे लोग गलती भी करेंगे। जब उलामा बताएंगे कि ये दज्जाल है तो कहेंगे खामा खा की बातें मत करो, इतने सालों से तो आज तक निकला नहीं, आज निकल गया, तुम ज़्यादा अपने आप को बोल रहे हो, गूगल करो और विकिपीडिया देखो। और ये सब इस किस्म की लोग बातें करेंगे। और दज्जाल को सिर्फ उसकी निशानियों, जैसे इमाम मेहदी को उनकी निशानियों से पहचाना जाएगा, तो मैं इंशाल्लाह अगले जुमे को इमाम मेहदी के अंदर की जो निशानियाँ हैं और उनकी निशानियों के ज़रिए से उनको कैसे पहचाना जाएगा ये भी बताऊँगा। और दज्जाल के अंदर की जो निशानियाँ हैं और उसकी निशानियों के ज़रिए से उसको कैसे पहचाना जाएगा मैं ये भी बताऊँगा। और इस मुतालिक इंशाल्लाह अगले जुमे का जो बयान है ना, ये थोड़ा सा तफसीली भी होगा और थोड़ा सा कीमती भी होगा। तो आप लोगों से गुजारिश है कि वक्त से पहले आप लोग ज़रूर आना और पूरी बात सुनना, क्योंकि मैंने अपने बचपन के अंदर देखा है कि लोग अपने बच्चों को ये चीज़ें बताते थे, डराते थे। आजकल लोगों को खुद नहीं पता, वो बच्चों को क्या बताएंगे। और आज की जो जनरेशन है उनको दज्जाल के बारे में जो कुछ भी सच्ची और झूठी और कच्ची और पक्की जो कुछ भी मालूम मिलती है उसको सोशल मीडिया से मिलती है। अब उसमें बहुत सारी बातें यकीन के लायक होती हैं, बहुत सारी बातें झूठी होती हैं। तो नौजवानों को फिर ये फैसला करना मुश्किल हो जाता है कि कौन सी बात सही और कौन सी गलत है। इस ज़रूरत को देखते हुए इंशाल्लाह मैंने ये टॉपिक छेड़ा और इस पर इंशाल्लाह गुफ्तगू करूँगा, ताकि आप लोगों को मोतबर और ऑथेंटिक ज़राए से सारी बातें हदीस की रोशनी में पता चल जाए कि दज्जाल क्या है, क्या मुसीबत है, और इमाम मेहदी क्या है, और कैसे उनको पहचाना जाएगा। और बहुत मुमकिन है, क्या पता अल्लाह तबारक व तआला आज के इन हालात में इमाम मेहदी को ज़ाहिर कर दे, क्या पता। तो कम से कम हमें पता तो होना चाहिए कि अगर इमाम मेहदी अगर ज़ाहिर होते हैं तो हम किस तरीके से उनको पहचानें, और अगर हमारे इस दौर में ज़ाहिर नहीं होते तो आने वाली नस्ल को हम समझा के चले जाएँ कि बेटा हमने ये बातें सुनी है कुरान और हदीस की रोशनी में, इमाम मेहदी ये होंगे और उनको इस तरीके से पहचाना जाएगा, ताकि आने वाले फितरों से हमारे बच्चे अलर्ट रहें, होशियार रहें। परवरदिगार जो कहा गया सुना गया हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सुनते पढ़ लीजिए।